नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर। आज के वीडियो में बात करूंगी, यदि आप सुबह सुबह छिपकली की आवाज़ सुनते हैं तो इसका क्या मतलब हो सकता है। साथ ही साथ ये भी बताऊंगी छिपकली की आवाज़ सुनना शुभ होता है या फिर अशुभ होता है। चलिए बात करते हैं, यदि आप सुबह सुबह छिपकली के बोलने की आवाज़ सुनते हैं तो इसका क्या अर्थ हो सकता है। शास्त्रों में छिपकली को अच्छा माना गया है। छिपकली का घर में होना शुभ होता है। मान्यता यह है कि सुबह के समय छिपकली दिखना आर्थिक लाभ और इनकम बढ़ाने का संकेत होता है। मान्यताओं के अनुसार फर्श पर छिपकली दिखना भी काफ़ी शुभ माना जाता है। छिपकली की आवाज़ सुनना शुभ होता है या फिर अशुभ। शकुन शास्त्र के अनुसार अगर किसी व्यक्ति को पूर्व, उत्तर या फिर ईशान कोर से छिपकली की आवाज़ सुनाई दे तो यह शुभ संकेत माना जाता है। मान्यता यह है कि यह संकेत देता है उन्नति की ओर। अगर छिपकली आवाज़ करती है तो इसका क्या मतलब है, अच्छा या बुरा भाग्य। कुछ संस्कृतियों में ऐसा माना जाता है कि जब आप बोलते हैं, ये आपस में बात करते हैं, उस दौरान छिपकली की आवाज़ आती है तो यह अच्छे या बुरे भाग्य का संकेत होता है। छिपकली बोलने का क्या मतलब होता है। शकुन शास्त्र के अनुसार दिन में भोजन करते समय यदि छिपकली का बोलना सुनाई दे तो यह संकेत है कि शीघ्र ही कोई शुभ समाचार मिल सकता है या फिर कोई शुभ फल प्राप्त हो सकता है। वैसे तो ये घटना बहुत कम ही होती है क्योंकि छिपकली अधिकांश रात के समय ही बोलती है। तो दोस्तों, ये रहे कुछ छिपकली से जुड़े हुए तथ्य। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को वॉच करने के लिए थैंक यू।